नमस्कार देवी और सज्जनों। खैर खून खांसी खुशी बैर प्रीति मद्यपान, रहमन छुपाए न छुपाए जाने सकल जहान। इसका तात्पर्य है, खैर से तात्पर्य है कत्था जो पान में लगा के खाते हैं। खून किसी का मर्डर हो जाता है। खांसी, अगर खांसी आती है तो वो भी नहीं छुपती है। किसी से बैर करिए, दुश्मनी करिए तो वो भी नहीं छुपती है। प्रीति, किसी से प्रीत करिए तो भी नहीं छुपती है। और मद्यपान, दारू शराब पीना, ये भी नहीं छुपता है। तो रहीमदास जी कहते हैं कि इसको सभी लोग जान ही जाते हैं। अतः इन कुरीतियों को और जीवन में हम इस ढंग से निकालें और अच्छी बातों को ग्रहण करें, जिससे कि इस पूरे समाज का उत्थान हो। जय हिंद।